कहते हैं कि जब शेर के मुंह खून लग जाए तो रुकता नहीं। तो वैसे ही हम भी अब मसावा वाटरफॉल देखने के बाद रुकने वाले नहीं थे। अगले ही दिन निकल पड़े लिंगशेर वाटरफॉल के लिए, जो कि यहाँ का सबसे धांसू वाला वाटरफॉल था। खास बात ये थी कि इसके बारे में ज़्यादा लोगों को पता भी नहीं है। और फिर वहाँ पहुँच के जो देखा वो पिक्चर्स और वीडियो से कहीं ज़्यादा खूबसूरत था। ना किसी लोगों का शोर, ना ही कोई गंदगी, सिर्फ हम लोग। ऐसा लगा मानो कि अपना प्राइवेट वाटरफॉल विथ स्विमिंग पूल है।